अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुनैर बख्श में खुशामदीद। हम जिस तरह लालू खेत की मार्केट कवर करते हैं और लालू खेत की अपडेट देते हैं, इसी तरह एक नया चैनल है, एक नया नाम है सोनू शेख 1258। ये एक नया चैनल उभरा है और ये यहाँ पे ब्लॉग बनाते हैं। तो आप जिस तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, इसी तरह आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। लोगों को अपडेट देने के लिए आप घर बैठे परिंदों के रेट्स और तमाम चीज़ें आपको अपडेट होती रहती हैं। आप इस चैनल को ज़रूर देखें। बहुत शुक्रिया। ठीक है।